हमारे साथ कुछ ऐसे कलाकार जुड़ गए हैं जो इस एकेडमी का एक अहम हिस्सा है। आप सभी का मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं। वैसे आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ कई सेलिब्रिटीज के बेस्ट विशेस जुड़ गए हैं, जिसमें पुरुषोत्तम जी उपाध्याय उनके बेस्ट विशेस भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। सुबिनो प्रेक्षकों, मित्रों, और एक सरस बात कर ली है कि हमें तो घनी संस्थाओं शुरू करी અને મોટી પણ થઈ, પણ ભાઈ ધર્માંશુ ભાવનગરથી આવે છે અને મારા સંગીતના ગીતો ગઝલમાં એને બહુ સારો રસ છે અને પોતે બહુ સરસ ગાય છે, પોતે સારો કમ્પોઝર છે અને અહીંયા આવીને એણે કેટલું સરસ કામ કર્યું, એક સંસ્થા ઊભી કરી, એ સંસ્થામાં અનેક માણસો આવે, શીખે, આગળ આવે અને ગાય સરસ, આ એનો ઉદ્દેશ છે। એટલે હું આજે એક વસ્તુ કહેવા માગું છું કે ભાઈ ધર્માંશુનો અવાજ ભગવાને સરસ આપ્યો છે અને સમજ સારી આપી છે અને એની સંસ્થાના આજે 18 વર્ષ પૂરા થાય છે અને એ એ વર્ષ લઈને આગળ જાય છે। કલાકારનું કામ જ આ છે કે દરેક વર્ષો પોતાની સાથે હોય, વર્ષો એટલે અનુભવ લઈને આગળ જાય છે અને બીજાને પ્રસાદની જેમ વેચે છે। મેં ધર્માંશુ આ કાર્ય કરે છે એનો મને એક સિનિયર માણસ તરીકે બહુ જ આનંદ છે। ભગવાન એના દરેક કામો પૂરા કરે એવા હું આશીર્વાદ આપું છું। ઓર ઇસ આરોહી 2022 મે આપકા ઇસ સ્વાગત કરતે હુએ ઇસ સફર કી ઓર હમે બઢના હૈ। કઈ કલાકાર હમારે સાથ ઇસ એકેડમી કે ઝરિયે જુડે, આજ ઉસમેં સે કુછ ચુનિંદા કલાકાર પરફોર્મ કરેંગે હમારે સાથ આજ કી મહેફિલ મે। તો ચલિયે ઇસ મહેફિલ ખાસ કી શુરુઆત કરતે હૈ આપ સભી કે સાથ। આરોહી 2022 મે હમારે સભી સ્પોન્સર્સ કા હમ તહે દિલ સે શુક્રિયા અદા કરતા હૈ કી ઉનકી વજહ સે હી આજ કી યે મહેફિલ રંગ લા રહી હૈ। હમ શુક્રિયા અદા કરતા હૈ હમારે ટાઇટલ સ્પોન્સર્સ ઇન્વેન્ચર ગ્રોથ એન્ડ સિક્યોરિટીઝ લિમિટેડ, શેર ખાન બાય બીએનપી પરિબા એન્ડ કો સ્પોન્સર્સ બેંક ઓફ બરોડા, હમારે મીડિયા પાર્ટનર ગુજરાતી ન્યૂઝ પેપર જન્મભૂમિ। આપ સભી કા હમ તહે દિલ સે શુક્રિયા અદા કરતે હૈ। જિસ કદર ઇસ એકેડમી કા નામ હૈ હાર્મની મ્યુઝિક એકેડમી, તો યે હાર્મનીઝ પે જ્યાદા કુછ જિક્ર કરતા હૈ, જ્યાદા બાતે હાર્મનીઝ કી હોતી હૈ। ઓર ખાસ તૌર પે ઇસ અગલે ગીત કી અગર બાત કરું, ઇસમેં જો હાર્મનીઝ આપકો સુનાઈ દેંગી યે અલકા યાજ્ઞિક સ્ટુડિયો મેં કી ગઈ હૈ। ઓર ઇસ ગીત મેં ભી આપને ઓરિજિનલ યે ગીત સુના હોગા, તો જિસમેં હાર્મનીઝ કી અગર બાત કરેં તો અલકા યાજ્ઞિક જી કે સાથ જીતને ભી કોર સિંગર છે જિન્હોને ઉસ ગાને મેં લાઈવ ઉસ ગાને મેં અપની હાર્મનીઝ દી થી, ઉસમેં ભી રિક્રિએશન કરતે હુએ ધર્માંશુ રાવલ જી ને એક અલગ મેજિક સા ક્રિએટ કર દિયા હૈ। કેસે ચલિયે ઇસ ગીત કો સુનતે હૈ, તબ જાકે પતા ચલેગા કે રિક્રિએશન કિસ કદર આપકે દિલો કો છૂતા હૈ। બઢતે હૈ ઇસ ગીત કે ઉસ પાર, જનક ઉપાધ્યાય કી આવાજ મેં સુનેંગે યે ગીત ફિલ્મ તેરે નામ સે। Thank you.
तारा सनम हो जीवन अपना तारा सनम प्यार बहुत करते हैं तुमसे इश्क है तो हमारा सनम हो इश्क है तो हमारा सनम भी अब तो वीराना लगता है हर अपना हमको बेगाना लगता है हम तेरी यादों में खोए रहते हैं लोग हमें पागल दीवाना कहते हैं तेरे बिना नामुमकिन है जिंदगी का गुजारा सनम हो जिंदगी का गुजारा सनम बहते अश्कों के धारों में हमने तुझको देखा चांद सितारों में बिरहा की अग्नि में पल पल तपती है अब तो सांसे तेरी माला जपती है तेरे लिए दुनिया का हर सितम है गवारा सनम हो हर सितम है गवारा सनम तेरे नाम हमने किया है जीवन अपना सारा सनम हो जीवन अपना सारा सनम आप किसी से प्यार करने लगे लेकिन उसके बाद आपके घर वाले इनकार करें कि भाई नहीं ये नहीं हो सकता फिर भी आप उस इंसान को चाहते हैं ढेर सारा प्यार उससे करते हैं इस पर एक शायर बहुत खूब कहते हैं वो कहते हैं कि फैसला जो भी हो
मंजूर होना चाहिए। फैसला जो भी हो मंजूर होना चाहिए। इश्क हो या तकरार हो भरपूर होना चाहिए। तो चलिए चाहत की बात करते हैं इस गीत के साथ। आपके सामने पेश कर रही हैं किया मेहता और उनका साथ देंगे ध्रुव उपाध्याय। अगले कलाकार जो हमारे साथ जुड़े हैं मिस्टर दीपक वैष्णव जी, अपने सिंगिंग के पैशन को आज भी जवा रखते हुए ये गीत आपके सामने पेश कर रहे हैं। तो चलिए आप सभी की जोरदार तालियों के साथ दीपक जी का यहाँ पे स्वागत किया जाए।
पूछो सनम आपका मुस्कुराना गजब डा गया, हाल क्या है दिलों का न पूछो सनम आपका मुस्कुराना गजब डा गया, एक तुम्हें दिल तुम्हारी हंसी कम ना थी, एक तुम्हें दिल तुम्हारी हंसी कम ना थी, उस पे मेरा तराना गजब डा गया, एक तो मैं तुम्हारी हंसी कम न थी, उस पे मेरा तराना गजब डा गया, हाल क्या है दिलों का न पूछो सनम। आज मौसम सुहाना गजब डा गया, मैं बहकता नहीं था मगर क्या करूं, आज मौसम सुहाना गजब डा गया, हाल क्या है दिलों का न पूछो सनम। हर नजर उठ रही है, नजर उठ रही है, हाँ नजर उठ रही है तुम्हारी तरफ, और तुम्हारी नजर है हमारी तरफ, और तुम्हारी नजर है हमारी तरफ, आँखों का नाम तुम्हारा तो फिर ठीक था, आँखों का नाम तुम्हारा तो फिर ठीक था, आँख उठाकर झुकाना गजब डा गया, आँख उठाना तुम्हारा तो फिर ठीक था, आँख उठाकर झुकाना गजब डा गया, हाल क्या है दिलों का न पूछो सनम।
आंखों का जादू, मस्त आंखों का, मस्त आंखों का जादू जो शामिल हुआ मेरा गाना भी सुनने के काबिल हुआ, मेरा गाना भी सुनने के काबिल हुआ, जिसको देखो वही आज बेहोश है, जिसको देखो वही आज बेहोश है, आज मैं तो दीवाना गजब डा गया, जिसको देखो वही आज बेहोश है, आज मैं तो दीवाना गजब डा गया, हाल क्या है दिलों का न पूछो सनम। Enhancing fortunes, enriching lives, Inventure, a step towards a better future. कृष्ण भगवान की रास लीला की बातें तो हम हमेशा करते आए हैं, लेकिन उनके जिंदगी से जुड़ा एक बहुत प्यारा सा किस्सा है। गोकुल से मथुरा की ओर निकल पड़े, मथुरा में चले गए कृष्णा जी। अब गोकुल वाले व्याकुल हैं, करे तो क्या करे, कृष्णा जी को घर वापस तो लाना है, क्योंकि हम बेचैन हो चुके हैं कि कृष्णा जी कब वापस आ रहे हैं। गोकुल निवासी पूछ रहे हैं कृष्णा जी से कि भाई आप घर कब वापस आ रहे हैं, हम बेचैन हो चुके हैं, हम व्याकुल हो चुके हैं। जो गाय हैं वो भी पूछ रही हैं भाई कृष्णा कहाँ है, तो क्या होता होगा उनके मन में। तो किसी एक शख्स को बुलाया जाए भाई, उनको भेजा जाए कृष्णा जी के पास कि भगवान कृष्ण अब तो घर आ जाइए, हम बेचैनी से आपकी राह देख रहे हैं, अब तो घर आ जाइए। अगर वो समझ बूझ के साथ आए तो ठीक है, वरना डांट फटकार के क्यों ना हो, वापस गोकुल लाया जाए, हम बेचैनी से राह देख रहे हैं। तो चलिए यही जिंदगी से जुड़ा हुआ वो प्यारा सा हिस्सा आपके सामने इस गीत के जरिए बयां कर रहे हैं धर्मांशु रावल जी। जोरी
कठिने के जोरे तो चलिए इस सफर में और एक गीत को जोड़ लेते हैं। अगले दो गीत एक मैशअप के जरिए आपके सामने पेश हो रहे हैं और ये मैशअप पेश करने के लिए सामने आ रहे हैं कल्पेश परीख जी और उनका साथ देंगी वैशाली मेहता जी। दोस्त दोस्त
प्यार प्यार ना रहा, जिंदगी हमें तेरा एतबार ना रहा, एतबार ना रहा, दोस्त दोस्त ना बार ना रहा, एक बार ना रहा, अमानते वो मेरे दोस्त तुम ही थे, तुम ही तो थे जो जिंदगी की राह में बने थे मेरे हम सफल, वो मेरे दोस्त तुम ही थे, तुम ही तो थे राजदार ना, जिंदगी हमें तेरा एतबार ना रहा, एतबार ना रहा, दोस्त दोस्त ना रहा, प्यार प्यार ना रहा, बता दे, दिल की
नजर से। हमारे स्पॉन्सर्स के फहरिस्त में शेर खान बाय बीएनपी परिवार से सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मिस्टर मनीष शाह जी एज ए सिंगर भी हमारे साथ आज की महफिल में जुड़े हैं। अगले दो गीत उन्हीं की आवाज़ में और उनका साथ देंगे लीना वासु जी। दो ऐसे क्लासिकल गीत जो सुनाई देते हैं प्यार भरे अंदाज में, लेकिन अंदाज़े बयां क्लासिकल गीतों का है। चलिए बढ़ते हैं, दो क्लासिकल गीत को एक अलग मूड में सेट करते हैं, आपके सामने पेश करते हैं हमारे कलाकारों के साथ। सांझ ढले गगन करे, सांझ ढले गगन करे, हम कितने
महकी हवाएं उड़ता चल लटे घुंघराले काले बादल महकी हवाएं उड़ता चल लटे घुंघराले काले बादल में कस लेने दे प्रीत का चुंबन देने बाहों में कस लेने दे प्रीत का चुंबन देने दे इन अधरों से छलक न जाए इन अधरों से छलक न जाए यौवन रस अगला बहुत खूबसूरत सा गीत चुना है शैलेश कांचन जी ने, राग भैरवी पर आधारित एक गीत है। ये गीत जब भी हम सुने हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। रूह को छू जाने वाला ये गीत, बस इसके बारे में ज़्यादा कुछ ना कहें, ये गीत हम सुने यही हमेशा हमें लगता है गीत के बोल ही ऐसे हैं कि लागा चुनरी में दाग छुपाऊं कैसे। लगा चुनरी में दाग छुपाऊं कैसे, लगा चुनरी में दाग चुनरी में दाग छुपाऊं कैसे, घर जाऊं कैसे, लगा चुनरी में दाग छुपाऊं कैसे, लगा चुनरी में दाग भूल गई सब बचन विदा के, खो गई मैं ससुराल में आके, भूल गई सब बचन विदा के, खो गई मैं ससुराल में आके, हाँ जाके बाबुल से घर जाऊं कैसे, लगा चुनरी में दाग छुपाऊं कैसे, लगा चुनरी में दाग छुपाऊं कैसे, लगा चुनरी में दाग कोरी चुनरिया आत्मा मोरी मैल है माँ तोरी चुनरिया आत्मा मोरी मैल है माया जा, ओ दुनिया मोर बाबुल का घर ये दुनिया ससुराल, हाँ जाके बाबुल से नजर मिलाऊं कैसे, घर जाऊं कैसे, लगा
चुनरी में दाग छुपाऊं, कैसे लागा चुनरी में दाग छुपाऊं, कैसे लागा चुनरी में दाग। Thank you. चलिए इस सफर पर हम आगे बढ़ते हैं बैक टू बैक नगमों के साथ। एवरग्रीन दौर के गायक कलाकार मुकेश जी, जिन्होंने कई गीत अपनी आवाज में सजाए, अब इस मोड पर उन्हीं के कुछ चुनिंदा गीत बैक टू बैक सुनने का मौका हमारे पास है और ये गीत आपके सामने पेश कर रहे हैं केतन शाह। तन भी सुंदर मन भी सुंदर, तू सुंदरता की मूरत है। तन भी सुंदर मन भी सुंदर, तू सुंदरता की मूरत है। किसी और को शायद कम होगी मुझे तेरी बहुत जरूरत है। पहले भी बहुत मैं तरसा हूँ, पहले भी बहुत मैं तरसा हूँ, तू और न मुझको तरसाना। चंदन सा बदन चंचल चितवन, Thank you.
धार है नदियाँ की, मैं तेरा किनारा हूँ, तू मेरा सहारा है, मैं तेरा सहारा हूँ, आँखों में समंदर है, आशाओं का पानी के पीछे बैठी सांवल गोरी, आके तेरे मेरे मन की डोरी, पर्दे के पीछे बैठी सांवल गोरी, आके तेरे मेरे मन की डोरी, ये डोरी ना टूटे, ये बंधन ना छूटे, बोल होने वाली है, अब रहना है थोड़ी पत्थर को झुकाए क्यों, बैठा क्या है यार, गोरी से नैना छोड़ फिर दुनिया से डोर, एक दिन बिक जाए एक जो शख्स है वो इंश्योरेंस कंपनी में जॉब पे है और दूसरे जो शख्स है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, तो ये दोनों भी हर एक चीज का हिसाब रखना जानते हैं, वैसे ही प्यार का हिसाब रखने में भी ये दोनों माहिर हैं। मैं बात कर रहा हूँ नेहा शाह और मेहुल बारोट जी के, कुछ प्यार भरे गुजराती नगमे आपके सामने पेश कर रहे हैं और प्यार का हिसाब किस कदर रखा जाता है ये भी बयां करेंगे इन चार गीतों के उस पार। एंजॉय करते हैं ये गुजराती नगमे। अश्रु विरह निरातना खाड़ी शक्यो नहीं, पाछा नयन ना नूर ने वाड़ी शक्यो नहीं, हूँ जेने काजे अंध थयो जेने काजे अंध थयो रोई रोई ने, ए आव्या त्यारे एने निहाळी शक्यो नहीं, कसुंबल कावो आज पियो दर्शन नो अमृत काल कसुंबल कावो, काल पुरावे दिल नी धड़कन हो, काल पुरावे दिल नी धड़कन प्रीत बजावे पावो तार, मस्ती नो मत वालो आशिक देख लो के तारा रूप न
हमारे जो दो कलाकार आगे आ रहे हैं, इनकी जिंदगी स्टॉक मार्केट से जुड़ी है और स्टॉक मार्केट का तो हाल आपको पता है, कभी ऊपर कभी नीचे। ये ईसीजी की तरह है भाई, जब तक ईसीजी ऊपर नीचे बता रही है तब तक जिंदगी चल रही है, लाइन सीधी हो गई, जिंदगी निकल गई। कि स्टॉक मार्केट का हाल बयां होता है ना, कभी ऊपर कभी नीचे, तो ये गीत भी वैसा ही है। ये गीत भी वही कह रहा है जहां पर मनीष ठक्कर जी और जयेश आनंद पराज जी कह रहे हैं कि देखा ना हाय रे, सोचा ना, रख दी निशाने पे जा। चलिए इनके साथ झूम उठते हैं इस गीत के साथ। कहाँ हरे ओ
मेरे निकले मेरा दम है बस यही दिल है कौन कहा नहीं जाए चुप भी तो रहा नहीं जाए बुलबुल है कौन कौन सही याद कुछ तो कहो मेरी जान कातिल है कौन कहा नहीं जाए चुप भी तो रहा नहीं जाए बुलबुल है कौन कौन सही याद कुछ तो कहो मेरी जान अरे ओ हम एवरग्रीन नगमों की बात तो कर ही रहे हैं लेकिन उसी के साथ कुछ नए नगमे भी हैं जो हमारी जिंदगी में इस कदर जुड़ गए हैं मानो हम किसी सफर पर निकल पड़े और ये गीत हमारे साथ हम सफर बन गए हो। सुनिधि चौहान एक ऐसी आवाज जिसने अपनी एक अलग पहचान बनाई है इस बॉलीवुड इंडस्ट्री में। बहुत कम उम्र में ये आवाज एक ऐसे चरम पर पहुंची जहां पर लोग उनको प्यार करने लगे उनकी आवाज को सराहने लगे। फिल्म फिजा का ये गीत म्यूजिक अनु मलिक जी का आपके सामने परफॉर्म कर रही हैं इशिता देसाई। माहौल में जीने दे हम मुझे मस्त माहौल में जीने दे मुझे मस्त माहौल में जीने दे महबूब में तेरी आंखों से मुझे पीने दे कुछ दर्द है मेरे सीने में मुझे मस्त माहौल में जीने दे हम मुझे मस्त माहौल में जीने दे मुझे मस्त माहौल में जीने दे मुझे मस्त माहौल में जीने दे आंखों में काजल पैरों में पायल इन अदाओं से मैं
कर सबको घायल। महबूब की महबूबा दर से सच कह दे प्यारी चुप से, मैं तेरी दुल्हन बनने को निकली हूँ सज गज के घर से। महबूब मेरे महबूब मेरे महबूब मेरे, तेरी आंखों से मुझे पीने दे, कुछ दर्द मेरे सीने में, मुझे मस्त माहौल में जीने दे, मुझे मस्त माहौल में जीने दे, हाँ मुझे मस्त माहौल में जीने दे, मुझे मस्त माहौल में जीने दे। नजर हमारी है बड़ी करारी, समझो वो जीता इसके दिल हारी। इश्क मोहब्बत कर ले तूने पल्ला ठहरेंगे कल को, अनर्ली ने मेरी आंखों से कुछ पता नहीं क्या हो कल को। महबूब मेरे महबूब मेरे महबूब मेरे, तेरी आंखों से मुझे पीने दे, कुछ दर्द मेरे सीने में, मुझे मस्त माहौल में जीने दे, मुझे मस्त माहौल में जीने दे, मुझे मस्त माहौल में जीने दे, मुझे मस्त माहौल में जीने दे। चांद तारों की बात बहुत होती है। प्यार करने वाले शख्स एक दूसरे से कहते हैं, भाई मैं तुम्हारे लिए चांद तारे तोड़ लाऊंगा, ये करूंगा वो करूंगा। क्या सच में होता है? शायद हाँ शायद ना। लेकिन जब कस्में वादे खाए जाते हैं, निभाए जाते हैं, चांद तारों की बात बहुत होती है। जब रात निकल आती है, चांद इस कदर नजर आता है कि भाई वो हमें उस शख्स की याद दिलाता है जिससे हम प्यार करते हैं। और इस पर शायर भी बहुत खूब कहते हैं। वो कहते हैं कि चांद का क्या कसूर अगर रात बेवफा निकली, चांद का क्या कसूर अगर रात बेवफा निकली, कुछ पल ठहरी और फिर चल निकली, उनसे क्या कहें वो तो सच्चे थे शायद, उनसे क्या कहें वो तो सच्चे थे शायद, हमारी तकदीर ही हमसे बेवफा निकली। लेकिन चांद तारों की बात हो रही है, प्यार की बात हो रही है, तो चलिए उसी चांदे में हम भी अपने प्यार करने वाले शख्स के हाथों में हाथ लेकर निकल पड़ते हैं प्यार के उस द्वार जिसकी राह हम सब देखते हैं। इस गीत के साथ आपके साथ जुड़ रहे हैं शरद गोरडिया जी। चलिए बढ़ते हैं इस गीत पर। Thank you.
प्यार के लिए उम्र की कोई सीमा नहीं होती, संगीत सीखने के लिए उम्र की कोई सीमा नहीं होती। हमारे अगले जो कलाकार हैं वो पेशे से ब्रांच मैनेजर बैंक में काम करते थे, लेकिन अब रिटायरमेंट के बाद संगीत सीखना शुरू कर लिया। और जब गीत संगीत की बात आती है, प्यार और लगाव की बात आती है, तो बस मैं इतना ही कह सकता हूँ कि कौन कहता है कि सिर्फ नौजवानों के प्यार का कोई गुरु होता है। कौन कहता है कि सिर्फ नौजवानों के प्यार का कोई गुरु होता है। अरे असली प्यार तो 40 के बाद शुरू होता है। तो ये जो 40 के बाद वाला प्यार है वो आपके सामने पेश करने के लिए मैं अब दावत दूंगा राजेंद्र संवत्सर जी को और अमिता सचदेव जी को कि ये गीत आपके सामने पेश करें। Thank you.
थैंक यू। वैसे शायरों ने बहुत खूब गाया है कि अगर दिल की बात बयां करनी हो तो शायरी के जरिए कीजिएगा, बस कलम उठाइए और दिल की बात, दिल के जज्बात उस कोरे कागज पर उतार दीजिए। तब वो शायर भी बहुत खूब कहते हैं, वो कहते हैं कि शायरी लिखना कौन जाने, शायरी लिखना कौन जाने, शायरी तो खुद ब खुद बन जाती है। शायरी लिखना कौन जाने, शायरी तो खुद ब खुद बन जाती है, जब दिल भर जाता है तो कलम खुद ब खुद चल जाती है। तो चलिए, जब दिल की बात बयां करनी हो, जब वो अफसाना अपने दिल का बयां करना हो, तो वो किस कदर हो, तो उस कलाकार को मैं बुलाना चाहूंगा इस मंच पर आपके सामने। अपने दिल का अफसाना लेकर आ रही हैं प्रतिभा शर्मा और दामिनी पारेख। संगीत की महफिल के साथ हम जुड़े जरूर हैं, लेकिन कुछ ऐसी शख्सियतें हैं जिनकी वजह से ही ये शाम और भी रंगीन और हसीन नजर आ रही हैं। उनके सपोर्ट के बिना ये शाम अधूरी सी लगती। मैं बात कर रहा हूं हमारे सभी स्पॉन्सर्स का, उनका हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। टाइटल स्पॉन्सर्स इन्वेंचर ग्रोथ एंड सिक्योरिटीज लिमिटेड, शेर खान बाय बीएनपी परिबा एंड को स्पॉन्सर्स बैंक ऑफ बड़ौदा, वन ऑफ द ग्रोइंग, वन ऑफ द मोस्ट प्रोमिनेंट गुजराती न्यूज पेपर जन्मभूमि, हमारे मीडिया पार्टनर हमारे साथ जुड़े हैं आरोही 2022 के जरिए। Enhancing fortunes, enriching lives. Inventure, a step towards a better future. Inventure.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. आज की इस महफिल में जिस तरह से हमारे अतिथियों का सम्मान किया जा रहा है, वैसे ही कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने इस कदर अपना काम बखूबी निभाया है उस गीत संगीत के ज़रिए, इस कदर चांद कमाने की कोशिश ज़रूर की है। जहां तक एग्जामिनेशंस की बात आती है, आज भी अगर एग्ज़ाम्स की बात करें तो भाई देयर आर बटरफ्लाइज इन आवर स्टमक, होता क्या है। लेकिन इस दौर में भी गीत संगीत के माध्यम से अगर आपको एक एक स्टेप आगे बढ़ना है तो इसमें भी एग्जामिनेशंस होते हैं। और इसी एग्जामिनेशंस के ज़रिए जिन जिन हस्तियों ने यहाँ पर आज जिन जिन स्टूडेंट्स ने नाम कमाया है, हम उनका भी यहाँ पे फेलिसिटेशन करना चाहेंगे, तो उन्हें इस मंच पर मैं बुलाना चाहूँगा। लेकिन उसके पहले मैं धर्मांशु सर से रिक्वेस्ट करूँगा टू से अ फ्यू वर्ड्स अबाउट दिस एग्जामिनेशन एंड द एक्सपीरियंस ऑफ दिस ईयर ऑफ आरोही। नमस्कार, आज आवाज थोड़ी मेरी बैठी हुई है। अब हम सब स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं, उन्होंने कितना ग्रास किया है, कितना ग्रास करके वो आगे बढ़े हैं, इसके लिए हम साल में दो बार एग्जामिनेशंस लेते हैं। एग्जामिनेशन के बहाने जो प्रिपरेशन होती है, एग्जामिनेशन एक बहाना है उनको टॉप पर प्रिपरेशन हो, अपने आप तैयारी करें, क्लास में तैयारी करें, ये एग्जामिनेशन के पीछे मकसद है। और हम जो विनर्स हैं उनको ट्रॉफी के माध्यम से उनका सम्मान करते हैं। इस बार ट्रॉफी है वो मेरे बड़े भैया, जो इस दुनिया में नहीं है, दिलीप भाई रावल के नाम से है। आज संगीत में जो भी कुछ हूं उनमें मेरे बड़े भैया दिलीप भाई का एक बहुत बड़ा रोल है। इतना मोटिवेट करते थे मुझे, इतना प्रोत्साहन देते थे मुझे। आज मैं उनकी कमी महसूस कर रहा हूं। मैं लास्ट 18 अप्रैल को वो कोरोना में एक्सपायर हो गए, तो उनकी स्मृति में आज सबको ये ट्रॉफी दी जाती है। हर एक इंसान का एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट और एक वीक पॉइंट होता है। जहाँ तक फैमिली की बात करें, वो जब तक जिंदा है वो स्ट्रॉन्ग पॉइंट बन जाते हैं, और जब नहीं होते तो वीक पॉइंट होता है। लेकिन अगर इस कॉइन की दूसरी ओर से देखें तो जब तक वो हमारे साथ होते हैं वो हमारी ज़िंदगी का एक ऐसा वीक पॉइंट होता है कि कोई भी कुछ बोल दे भाई मैं तेरे साथ खड़ा हूँ। जब निकल जाते हैं ज़िंदगी से तब पता चलता है वो हमारा सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट होते हैं। तो आज वो जहाँ कहीं भी है वहाँ से बस यही देख रहे होंगे कि किस कदर ये आरोही का जो सफ़र है, ये जो स्टूडेंट साथ में जुड़े हैं, किस तरह से बड़ा है और ये आगे बढ़ता चला जाएगा। सात सुरों की ये लहर सी दौड़ बढ़ती है जब षड्ज लेकर पंचम तक हम बात करते हैं। सुरों का ये सफ़र, सात सुरों की ये लड़ी एक तरफ जिस तरह सुनाई देती है, उसी तरह से इन एग्जामिनेशंस के जरिए भी कुछ ऐसे होनहार स्टूडेंट्स हैं जिन्हें आज फेलिसिटेट किया जा रहा है। षड्ज एग्जाम फरवरी 2020 में जिन्होंने नाम कमाया, जिन्होंने इस कॉम्पिटिशन के जरिए, इस एग्जामिनेशन के जरिए टॉप 3 रैंकर्स हैं, हम उनको यहाँ पे फेलिसिटेट करते हैं। तो सबसे पहले षड्ज की ओर हम बढ़ना चाहेंगे। फर्स्ट प्राइज गोज टू नेहा शाह एंड अलोंग विद मानिका श्रीवास्तवा। जोरदार तालियां हो जाए इन दोनों के लिए। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा मिस्टर मनीष शाह एंड मिस्टर धर्मांशु रावल टू प्रेजेंट द ट्रॉफीज प्लीज। फर्स्ट प्राइज नेहा शाह एंड मानिका श्रीवास्तवा, जोरदार तालियां के लिए।
Congratulations. Congratulations to the winners. Second prize in this category goes to Mehul Barot. And I request Mr. Kalpesh Parikh sir to please present this award. So Mehul Barot. Congratulations to the winners. Third prize in this category goes to Lina Vasu. And I would request Mr. Dilip Bhutaji to present this award. Lina Vasu. Congratulations. आगे बढ़ते हैं शरद से लेकर ऋषभ की तरफ. इस कैटेगरी में जो हमारे विनर हैं हम उन्हें यहां पे फेलिसिटेट करना चाहेंगे. द फर्स्ट प्राइज विनर इज जनक उपाध्याय. जनक उपाध्याय. To present this award. Thank you so much. Congratulations. जितने भी विनर्स हमारे साथ आ चुके हैं उन सबको ढेर सारी बधाइयां और हमारे सभी अतिथिगणों को बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आप हमारे साथ जुड़े. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस. एंड एज ऑलवेज यहां से सफर शुरू होता है क्योंकि अब जाकर इस सफर का एक लंबा सा एक अंतराल हमें पार करना है. तो इसी बीच आप सभी मेहमानों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ. यस प्लीज अ फ्यू वर्ड्स. And yeah, good evening and nice job done by you and everybody. And three cheers for sir, basically. It's happy pure, happy pure, happy pure. I think this is the 15th year, 15 varash, mane sir ni sath thaya. And I am here in three capacity currently. Sponsor is the formal part of it. But as a think tank is the second one. And being a proud student of sir is the most important, the third thing. So this is a wonderful journey we all are having. અમાર તો જૂના બધા ઘણા બધા જતા સરે લગભગ 200-250-300 સ્ટુડન્ટ્સને કેટલા બધા ટ્રેન કર્યા હશે. અને ચેતનભાઈને ગ્રુપ અમારી સાથે કેટલા વર્ષોથી સાથે સાથે છે. હે 1000થી વધારે સ્ટુડન્ટ્સના સરના અંડર ટ્રેન થયા છે બધા. અને આજે હું ઘણા નવા ફેસીસ બી જોઉં છું. પણ આઈ એમ એન્જોયિંગ ધ જર્ની વિથ ઓલ ઓફ યુ. ઇન્વેન્ચર ગ્રોથ એન્ડ સિક્યોરિટીઝ લગભગ 10 વર્ષથી સ્પોન્સરશિપ કરે છે. અને અમારા ચેરમેન મેનેજિંગ ડિરેક્ટર કાનજીભાઈ રીટા એમણે બી ખાસ વિશેષ મોકલાવ્યા છે. અને બસ આપણે આવું ચાલુ રાખીએ અને એન્જોય કરીએ. અને સર વેલકમ બેક વિથ અસ સર. થેન્ક યુ સો મચ. સરને અભી કહા થા કે ઉનકી આવાજ કુછ બેઠી હુઈ હૈ. મેં ઇતના કહેના ચાહુંગા કે ઉનકી આવાજ આજ બેઠી હુઈ હૈ ઇસલિયે હમારી આવાજ ખીલી હુઈ હૈ. વાહ વાહ ક્યા બાત. સહી ફરમાયા.